السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. تمام قسمك تعريفات الله رب العالمين وحده لا شريك له لائق زباه جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام ہوں اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم ناظرین، مسلم کی وہ روایت جسے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الایمان میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا، تم ایمان کے بغیر جنت میں داخل نہیں ہو سکتے، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، اور تم مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہ کرو، تمہاری آپسی محبتیں پروان نہ چڑھیں. اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم، کیا میں تمہیں کسی ایسے کام کی طرف رہنمائی نہ کروں جس سے تمہاری آپس کی محبتیں بڑھیں؟ افشوا السلام بینکم، اپنے درمیان سلام کو عام کیجئے. ہم نے ایمان کے بارے میں بحث کی جو ہمیں اللہ کی جنت تک لے کر جائے گا. اس کے بعد حدیث کا جو دوسرا ٹکڑا ہے کہ تم جب تک آپس میں محبت نہ کرو کامل ایمان والے نہیں بن سکتے، جس کا مطلب بالکل واضح ہے کہ اگر ہمارے ایمان میں کھوٹ ہوگی، کمی ہوگی اور ہمارے ایمان میں نقص پایا جائے گا تو معاملات زندگی کے اندر خرابیاں لازمی ہیں، اور اگر ہمارا ایمان مکمل ہے تو یہ ساری چیزیں انسانی زندگی کے اندر نظر نہیں آئے گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی اس طرح کے مسائل آتے تھے. آج صلی اللہ علیہ وسلم نے اصحاب کرام کے درمیان پیدا ہونے والے اختلافات، ان چیزوں کو ایمان کی بنیاد کے پر، چاہے وہ دنیاوی معاملات ہو یا کچھ بھی ہو، آخرت کے پر ایمان، اللہ کی ذات کے پر ایمان، رسول کی ذات کے پر ایمان، اس کی پختگی کے ذریعے ان کے مسائل زندگی کو حل کیا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اور اس روایت کو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مسند میں تفصیل کے ساتھ بیان کیا کہ جب دو صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کسی معاملے میں اپنا جھگڑا، اپنا اختلاف لے کر آئے، تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اختلاف کا فیصلہ کرنے سے پہلے یہ کہا کہ دیکھو، ہو سکتا ہے کہ تم میں کا کوئی ایک شخص چرب زبان ہو، اپنی بات بہتر انداز سے بیان کر سکے، اور میں اس کی چرب زبانی، کلام کے پر قدرت، ان چیزوں کی بنیاد کے پر فیصلہ اس کے حق میں کر دوں. حالانکہ فیصلہ اس کے حق میں نہیں ہونا چاہیے، لیکن وہ اپنی چرب زبانی، اچھے طریقے سے دلیل پیش کرنے کا طریقہ، ان چیزوں کی بنیاد کے پر وہ اپنے حق میں منوا لیتا ہے. اگر کوئی آدمی اس طریقے سے جو چیز اس کا حق نہیں بننا چاہیے وہ چیز میرے پاس سے لے کر جاتا ہے، تو یہ جان لے کہ میرے پاس سے جہنم کا ایک ٹکڑا لے کر جا رہا ہے، اس کی آگ لے کر جا رہا ہے، چاہے تھوڑا لے کر جائے یا زیادہ لے کر جائے. آج صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی یہ بات کہی، دونوں صحابی نے ایک زبان ہو کر کہا کہ اللہ کے رسول، وہ چیز ہماری ہے ہی نہیں، وہ چیز ہمیں نہیں چاہیے. دونوں نے اس سے دستبرداری اختیار کر لی. یہ اصحاب کرام کا ایمان تھا، انہیں معلوم تھا کہ جہنم کی سزا کیا ہے. اگر ہم نے دنیا میں کسی غلط طریقے سے چرب زبانی ہے، کسی ہتھکنڈے کی بنیاد کے پر کسی کا مال ناجائز طریقے سے حاصل کیا، تو دنیا تو ہمیں مل جائے گی، آخرت ہم کو نہیں ملنے والی ہے. یہ وہ وجہ ہے، ان کا ایمان انہیں برائیوں سے، غلطیوں سے کسی کے اوپر ڈاکہ ڈالنے یا کسی کا مال، کسی کی چیز ناجائز طریقے سے ہتھیانے سے روکتا تھا. یہ ایمان تھا ان لوگوں کا. آج بھی ہم دیکھیں کورٹ ہے، دیگر جگہوں کے پر، پنچایتوں میں
या دیگر جگہوں کے پر ایک مسلمان اگر اس کا ایمان کمزور ہے وہ دنیا کا طلبگار ہے اسے معلوم ہے کہ جس چیز کا میں مطالبہ کر رہا ہوں وہ میرا حق نہیں ہے میں زبردستی اس چیز کو لینے کی کوشش کر رہا ہوں لیکن اس کو حاصل کرتا ہے اس لیے کہ اس کا ایمان بہت کمزور ہے اگر ایمان مضبوط ہوتا اللہ کے پر رسول کے پر آخرت کے دن حساب و کتاب اور جہنم کے اس سزا کے بارے میں تو ناممکن ہے کہ وہ اس طرح کسی کے مال کے پر ناجائز طریقے سے حملہ کرے اسے حاصل کرنے کی کوشش کرے اگر ایمان پیدا ہوگا تو آدمی کسی کا مال ناجائز طریقے سے حاصل کرنے کے بجائے ایثار اور قربانی کا جذبہ اپنے دل میں رکھے گا دوسروں کے لیے ہمدردی اور دوسروں کے لیے غمخواری کا جذبہ اس کے دل میں ہوگا وہ اپنی چیزیں دوسروں کو دینے کے لیے تیار ہو جائے گا اور یہ ساری مثالیں اصحاب اکرام کی زندگی کے اندر ہمیں بہت ہی وافر مقدار میں ملتی ہے میں ایک صحابی کا واقعہ آپ کے سامنے بیان کرنے جا رہا ہوں جسے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے نقل کیا ایمان کی اصل جھلک اس میں نظر آتی ہے ایمان ایک آدمی کی زندگی کیسے تبدیل کرتا ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصًا یہ اپنی ذات کے پر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں گرچہ اس کے زیادہ مستحق ضرورت مند خود ہوا کرتے ہیں یہ کون لوگ تھے کس کے بارے میں قرآن مجید کی اہم آیت نازل بھی ایک صحابی جن کے بارے میں یہ آیت نازل بھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مہمان آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی مہمان نوازی کے لیے اپنی بیویوں کی طرف پیغام بھیجا تو پتا چلا کسی گھر میں سوائے پانی کے کچھ بھی نہیں ہے صرف پانی ہے تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کون ہے اس کی مہمان نوازی کرنے والا تب ایک صحابی نے کہا کہ اللہ کے رسول اسے میرے حوالے کیجئے میں اس کی مہمان نوازی کروں گا چنانچہ یہ مہمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر اپنے گھر گئے وہاں جانے کے بعد انہیں پتا چلا کہ گھر میں صرف اتنا کھانا ہے کہ جو ایک آدمی کے لیے کافی ہوگا باقی کوئی دوسرا اس میں شریک نہیں ہو سکتا تو انہوں نے اپنی بیوی سے کہا کہ کام کرو بچوں کو بہلا فسلا کر سلا دو تاکہ مہمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھر پیٹ اپنا کھانا کھا لے چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا اس واقعے کی خبر کسی کو نہیں تھی سوچئے کہ نیکیوں کا یہ تصور جہاں دیکھنے والا کوئی نہیں صرف اللہ رب العالمین دیکھ رہا ہے کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہے کہ کیا نیکی کی جا رہی ہے یہ جذبہ اصحاب اکرام کے دلوں میں کیوں کر پیدا ہوا یہ ایمان کی بنیاد کے پر تھا انہیں اللہ کی ذات سے اجر چاہیے تھا اس کے سوا ان لوگوں نے کہیں اور امید وابستہ نہیں کی تھی یہ دراصل ایمان کے نتیجے میں واقعات پیش آتے ہیں اصحاب اکرام کی زندگیاں ایثار اور قربانی کے جذبے سے بھری ہوئی ہے وہ کسی کا مال لینے کے بجائے اپنی چیزیں دوسروں کو دے دیا کرتے تھے اصحاب اکرام ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آئے ایک ہنگامی حالت تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی ہنگامی حالت میں ایک بہترین طریقہ اختیار کیا کہ ایک ایک صحابی کو ایک انصاری صحابی کے ساتھ مواخات بھائی چارے کے بندھن میں باندھ دیا اب اس کی تجارت میں کھیتی باڑی میں معاملات کے اندر شریک ہوگا حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا بھائی چارہ حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کیا گیا دیکھیں اصحاب اکرام کی قربانی کے جذبات اور ایثار کا جذبہ جس کی بنیاد کے پر اللہ رب العالمین نے انہیں رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ اللہ ان سے راضی وہ اللہ سے راضی کا خطاب عنایت فرمایا حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں اپنی جتنی پراپرٹی ہے اسے دو حصوں میں تقسیم کرتا ہوں آدھی آپ لے لیجئے آدھی میں لے لیتا ہوں میری دو بیویاں ہیں مال تو آدمی تقسیم کر دیتا ہے چلو مال ہے دے دیا بعد میں کما لیں گے لیکن بیوی کو بھی تقسیم کرنے کے لیے بانٹنے کے لیے تیار ہو گئے
कहा कि मेरी दो बीवियां हैं और यहाँ पर भी वो नहीं जो आदमी के दिल में पाया जाता है। उन्होंने कहा कि जो आपको पसंद हो वो मुझे बताइए, मैं उसे तलाक दूंगा और इद्दत के गुजरने के बाद आप उससे निकाह कर लीजिए। ये उनके ईसार कुर्बानी की सबसे बेहतरीन दलील है। आज हम ईद उल अज़हा के मौके के पर जानवरों की कुर्बानी तो करते हैं लेकिन कुर्बानी देने का जज्बा हमारे अंदर बेदार नहीं हो पाता। ये असल पैगाम कुर्बानी है जो अस्हाब इकराम की ज़िंदगी के अंदर मौजज़न था और यही पैगाम है कुर्बानी का। इस पैगाम को समझना हसमुल मुसलमान के लिए इंतहाई ज़रूरी है। मैं एक और मिसाल ख़वातीन की तरफ से आपको देना चाहता हूँ। ये तो सहाबा थे, सहाबियात इस मामले के अंदर पीछे नहीं थी बल्कि उनके भी कदम इस मामले के अंदर बहुत आगे थे, वो भी पेश पेश रहा करती थी। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने किताबुल बिर वस्सिलत वल अदब में एक रिवायत को हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत किया। ये कहती हैं जाअतनी मिस्कीनतुन तहमिलु इब्नतैन लहा, मेरे पास एक मिस्कीन औरत अपनी दो बच्चियों को गोद में लिए वे कुछ मांगने के लिए आई। उसके पास ज़िंदगी गुजारने का इतना साजो सामान नहीं था कि अपना और अपनी बच्चियों के रहने सहने और उनके खाने पीने का इंतज़ाम कर सकती थी। उसने मुझसे कुछ चीज़ मांगी, मेरे घर में सिवाय तीन खजूर के कुछ नहीं था, तो मैंने वो तीनों खजूरें उठाई और उसके हवाले कर दी। अब उस भूखी माँ ने एक एक खजूर दोनों बच्चियों को दी और एक खजूर वरफ़ात इला फ़ीहा लिताकुलहा, उस एक खजूर को उसने अपने मुंह की तरफ उठाया ताकि उसे खा ले। बच्चियां बच्ची होती हैं, उन्हें क्या पता था कि माँ भी भूखी है, उसे भी खाने की ज़रूरत है। बच्चियों ने भूख की शिद्दत की वजह से उस एक खजूर को फौरन खा लिया और अपनी माँ की खजूर का भी मुतालबा कर लिया। माँ उसकी ममता का जज्बा क्या होता है, देखिए कि उस माँ ने अपनी भूख के पर अपनी बच्चियों की भूख को तरजीह दी और उस एक खजूर को फशक्कत तमरतल्लती कानत तुरीद अन ताकुलहा, उस एक खजूर को जिसे वो खाना चाहती थी दो हिस्सों में उसने तकसीम किया और दोनों बच्चियों को दे दिया। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला ने बयान करती है फ़अअजबनी शानुहा, मुझे उसका ये मामला बड़ा अजीब व गरीब लगा। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ़ लाए तब मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस वाक़े का तस्करा किया कि इस तरह की बात पेश आई है। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वाक़े को सुनने के बाद कहा इन्नल्लाहा कद आतक बिहा मिनन्नार, के यकीनन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके इस अमल की बुनियाद के पर जहन्नम से उसे आज़ाद कर दिया है। या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया औजब लहल जन्ना, अल्लाह ने उसके लिए जन्नत को वाजिब करार दिया है। इस वाक़े के अंदर जो कि हदीस की शक्ल में है इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने नकल किया, दो कुर्बानियां हैं जो यहाँ लाकर बयान की गईं। पहली कुर्बानी हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की के घर में सिर्फ तीन खजूर थी, उन्होंने अपनी ज़ात के पर एक मांगने वाली औरत को तरजीह दी और तीनों खजूरें उन्होंने उठाई और मिस्कीना को मांगने वाली को दे दिया। दूसरी कुर्बानी उस माँ ने दी जिसने अपनी भूख के पर अपनी दोनों बच्चियों की भूख को तरजीह दी, खुद भूखी रह गई और अपनी बच्चियों को खजूर तकसीम करके दे दिया ताकि उनकी भूख के पर कोई फ़र्क ना पड़े, उनकी भूख को तरजीह दी कि उन्हें खाने की ज़रूरत पेश न आए। यह है पैगाम कुर्बानी जिसको ईसार तरजीह से ताबीर किया जाता है, यानि अपनी ज़रूरत के पर दूसरों की ज़रूरत को तरजीह देना, अपने से ज़्यादा दूसरों को अहमियत देना। ये चीज़ दरअसल ईसार और कुर्बानी के जज्बे के तहत पैदा होती है। लेकिन अगर आदमी दुनियादारी की तरफ ध्यान देगा तो नतीजा क्या निकलेगा कि दूसरों के माल को नाजायज़ तरीके से हासिल करने की कोशिश करेगा, तजारत करेगा तो उसमें धोखा देगा, किसी से बात करेगा झूठ बोलेगा ताकि उस झूठ के ज़रिए दुनिया कमा सके, धोखे के ज़रिए दुनिया कमा सके। ये सारी चीज़ें ईमान की कमी के नतीजे में पैदा होती है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा
एक बुनियादी बात, जब तक तुम आपस में मोहब्बत नहीं करोगे तुम्हारा ईमान मुकम्मल नहीं होगा। ये मोहब्बत दरअसल ईसार और कुर्बानी के जज्बे का मुतालबा करती है। ये नहीं कि आदमी किसी से मोहब्बत करता है और उसे धोखा भी दे, नहीं हो सकता। एक बाप अपने बेटे से, एक माँ अपने बच्चे से मोहब्बत करती है, कभी ये धोखा नहीं देते, बल्कि उनकी ज़िंदगी की कामयाबी और तरक्की के लिए पूरी कोशिशें करते हैं। ये मोहब्बत की दलील है। मोहब्बत में आदमी कुर्बानियाँ देता है, अपनी ज़ात के पर दूसरों को तरजीह देता है। ये है ईमान का तकादा। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोहब्बत को बढ़ावा देने का हुक्म दिया, जिसके नतीजे में सारी अच्छाइयाँ खुद ब खुद वहाँ आकर जमा हो जाती हैं। तो ये ईमान के लिए इंतहाई ज़रूरी। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे जो बात कही कि क्या मैं तुम्हें कोई ऐसा अमल ना बताऊँ जिसकी बुनियाद पर तुम्हारी मोहब्बत आपस में बढ़े और एक दूसरे से ज़्यादा मोहब्बत करने लग जाओ, सलाम को अपने दरमियान आम किया जाए। ये बात कि सलाम को आम किया जाए ज़बानी तौर पर बड़ी आसान है कि आप किसी को सलाम कीजिए, लेकिन सलाम करने के बाद आपने ज़बान से सलाम तो किया, लेकिन उस आदमी के गुज़रने के बाद आप उसकी बुराई करें, उसकी गीबत करें, उसकी चुगली करें, तो ये कहाँ का सलाम है? यानी ज़बान से आप सलाम कर रहे हैं, अपनी ज़बान से सलाम करके उसको सलामती का मैसेज दे रहे हैं, लेकिन अपने किरदार के ज़रिए उसको सलामती नहीं दे रहे हैं। जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हकीकी मोमिन और हकीकी मुसलमान की जो पहचान बताई है वह है मन सलिमल मुस्लिमून मिन लिसानिहि व यदिहि, जो जिसकी ज़बान और जिसके किरदार दोनों चीज़ों से मुसलमान महफूज रहे। तो ज़बान के साथ हमारे किरदार हर तरीके से मुसलमानों को तहफ़ दिया जाए, ये असल सलाम है, ये असल अमन शांति है जिसका पैगाम सलाम के अंदर छुपा हुआ है। आपसी मोहब्बत के बारे में एक इंतहाई अहम बात याद रखिए कि हमारे दरमियान तनाज़ात और इख्तलाफात होते रहते हैं, दुनिया की चीज़ों के लेकर, कभी भाई का भाई के दरमियान, प्रॉपर्टी को लेकर, विरासत को लेकर, तरके के मामलात के अंदर बहनों के इख्तलाफात भी सामने आते, बहुत सारे लोगों के इख्तलाफात सामने आते हैं। या अगर तिजारत कर रहे हैं, तिजारत में अपने पार्टनर अपने शरीक के साथ किसी किस्म का इख्तलाफ हो गया तो यहाँ पर भी मसला पैदा होता है, बहुत सारी जगहों के पर मसाइल पैदा होते हैं खींचातानी की शक्ल में। अगर हमारा ईमान मजबूत है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के पर हमें यकीन है तो फिर इस हदीस को अपने सामने रखिए जो हमारे मसाइल ज़िंदगी के हल करने के लिए बेहतरीन दलील है, जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया। इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह ने किताबुल अदब में हज़रत अबू उमामा अल-बाहिली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत किया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन ज़मानतें इस हदीस के अंदर दी है। और आपको पता है कि अगर नबी किसी चीज़ की ज़मानत दे, गारंटी दे, उसका आलम क्या होगा? ये नबी नहीं बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से ज़मानत मिलती है। अल्लाह नबी को कहता है, इसलिए कि कुरान मजीद वाज़े कहता है वमा यंतिकु अनिल हवा, मेरा नबी अपनी मर्ज़ी से, अपनी ख्वाहिश से कोई बात नहीं कहता, बल्कि ज़बान नबी की होती है, फरमान अल्लाह रब्बुल आलमीन का होता है, नबी की ज़बान के पर अल्लाह का फरमान जारी होता है। तो आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो गारंटी ज़मानत इस हदीस के अंदर दे रहे हैं वो दरअसल मिन जानिबिल्लाह है, अल्लाह की तरफ से है। पहली ज़मानत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी अनज़ाइमुन बिबैतिन फी रबदिल जन्ना लिमन तरकल मिरा व इन कान मुहिक्का, मैं ज़मानत देता हूँ अनज़ाइमुन बिबैतिन, एक घर की, ये घर कहाँ पर मिलने वाला है? फी रबदिल जन्ना, जन्नत के अतराफ में। ये किस आदमी को दिया जाएगा ये गारंटी, ये ज़मानत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस आदमी के लिए दे रहे हैं? लिमन तरकल मिरा व इनका न मुहिक, जो हक के पर होते हुए भी झगड़े से दस्तबरदारी इख्तियार कर ले। उसे मालूम है कि मैं हक के पर हूँ, ज़मीन के कागजात मेरे नाम के पर है, या कानूनी तौर से अगर चारा जोई की गई तो ये केस मेरे हक के अंदर आएगा। सारी चीज़ों के बावजूद गवाह है, सब कुछ है,
वो इसलिए दस्तबरदारी इख्तियार करता है कि नबी की ज़मानत उसको मिल जाए। ये नीयत और ये सोच होना चाहिए, ये नहीं कि आदमी ने उसे मालूम था कि मैं हक के पर हूँ लेकिन किसी बुनियाद के पर, जैसा कि हमने पहले तस्करा किया चर्ब ज़बानी, सामने वाला चर्ब ज़बानी की बुनियाद के पर वो ज़मीन उससे हथिया लेता है, उसके बाद ये सोचता है कि चलो कोई बात नहीं, चली गई तो चली गई, आखिरत में हमें मिलने वाली है। नहीं, बल्कि पहले से इस हदीस की बुनियाद के पर नियत करना चाहिए, सोच बनाना चाहिए कि इस ज़मीन के पर इस मामले में मैं हक के पर हूँ लेकिन मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़मानत को हासिल करने के लिए इससे दस्तबरदारी इख्तियार कर रहा हूँ। अगर ये नीयत, ये इरादा है तो यकीनन नबी की ज़मानत की बुनियाद के पर जन्नत के अतराफ का हिस्सा उसको दिया जाएगा, जिस जन्नत के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वहाँ एक कोड़ा रखने की जगह दुनिया और दुनिया की सारी चीज़ों से कहीं ज़्यादा बेहतर है, इसलिए कि दुनिया फना हो जाने वाली है और जन्नत हमेशा बाकी रहने वाली है। तो दुनिया के मुकाबले में जन्नत, और जन्नत में एक कोड़ा रखने की जगह, ये दुनिया और दुनिया की सारी चीज़ों से कहीं ज़्यादा बेहतर। और उस जन्नत की बशारत, ज़मानत, गारंटी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसे दे रहे हैं? लिमन तरकल मिरा व इनकान मुहिक्का, जो हक के पर होते हुए हक से दस्तबरदारी इख्तियार कर ले। दूसरी ज़मानत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रहे हैं किस आदमी को और कहाँ की दे रहे हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वबिबैतिन फी वसतिल जन्ना, जन्नत के बिल्कुल बीच हिस्से में। मैं ये ज़मानत किसे दे रहा हूँ? कौन सा आदमी है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस ज़मानत का मुस्तहिक बन रहा है, जिसे वसतुल जन्ना, जन्नत के बीच में रहने के लिए जगह मिलने वाली है, जन्नत जैसी आलीशान जगह में। लिमन तरकल कदीबा व इनका न माजिहा, जो मजाक में भी झूठ बोलना छोड़ दे, मजाक के तौर पर भी। आज हम लोगों ने मजाक के तौर पर झूठ बोलना आसान समझ लिया है और हम ये समझते हैं कि झूठ बोल देंगे कुछ नहीं होगा, ये तो मजाक है, इसलिए कि मजाक के तौर पर झूठ बोलना हमारे यहाँ कोई बुरा तसव्वुर नहीं किया जाता, लेकिन ये इतनी संगीन बीमारी है और ये वायरस इतना ख़तरनाक है कि आदमी धीरे धीरे छोटे मोटे झूठ मजाक के तौर पर बोलता है तो बड़े झूठ की तरफ चला जाता है। शैतान के बारे में कुरान मजीद कई जगह के पर इरशाद फरमाता है, सूरह नूर, सूरह बकरा वगैरह में, वला तत्तबियु खुतवात शैतान, शैतान के स्टेप्स की, खुतवात स्टेप्स, नक्श कदम की पैरवी ना करो, यानि वो स्टेप बाय स्टेप धीरे धीरे छोटे गुनाह से बड़े गुनाह की तरफ लेकर जाता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ से आदमी जिसको हल्का समझता है झूठ को, उसी जगह के पर आपने बंदिश लगा दी कि आदमी अगर यहाँ नहीं झूठ बोलेगा तो आगे झूठ बोलने के इम्कानात रहते ही नहीं है। जैसा कि जिनाकारी, बदकारी के मामले में शरीयत इस्लामिया ने सबसे पहले पाबंदी किस बात के पर लगा दी? पहले मोमिन मर्दों के पर, उसके बाद मोमिना औरतों पर। कुल लिल मोमिनीना यगुद्दू मिन अबसारिहिम, सूरह नूर के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, पहले मोमिनों को ख़िताब किया जा रहा है, मर्दों को, कि अपनी निगाहों को पस्त रखें, यानि मर्दों को पहले हुक्म दिया जा रहा है कि अपनी निगाह के पर कंट्रोल हासिल करें, उसके बाद ख़वातीन को, औरतों को हुक्म दिया जा रहा है यगुद्दू मिन अबसारिहिम, अपनी निगाहों को पस्त रखें, इतना पस्त हो कि चलने के लिए आसानी हो, इतना नहीं कि आंखें बंद कर ले रास्ता चलने में तकलीफ़ हो, इतना जो जिसकी बुनियाद के पर ना महरिम औरतों के पर या मर्दों के पर निगाह ना पड़ सके, इतना नीचे रखना है। तो ये इब्तिदा है, यहाँ से अगर शुरुआत होगी तो मामलात आगे तक बढ़ेंगे। तो शरीयत इस्लामिया उस जगह के पर वार करती है और बंदिश वहाँ लगाती है जहाँ से शुरुआत होती है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झूठ की इब्तिदाई जगह के पर ही पाबंदी लगा दी कि मजाक के तौर पर भी झूठ नहीं बोलना है। हम एक वाक्य को जो कि कहानी के तौर पर पेश किया जाता है, सच्चाई और झूठ के समझने के लिए बयान किया करते हैं, बच्चों को पढ़ाया जाता है कि भेड़ियों का, बकरियों का एक चरवाहा जो अपनी भेड़े चरा रहा था, बकरियाँ चरा रहा था, एक मतलब उसने अजराहे मजाक लोगों से कहा कि भेड़िया आ गया,
लोग दौड़ कर आए हिफाजत के लिए, आकर देखा कुछ नहीं है। उसने कहा कि मैंने मजाक किया था। दूसरी मरतबा उसने सचमुच में भेड़िया गया, लोगों को इत्तला दी, कोई उसकी बात को सुनकर नहीं आया, इसलिए कि उसने पहली मरतबा झूठ बोलकर अपना एतबार खो दिया था। तो ये इंतहाई अहम मामला है। मोहतरम नादरीन, वक्त हो चुका है इस एपिसोड के इख्तिताम का। इंशाल्लाह इस हदीस के पर जो बाकी बातें रह गई हैं, जो तशरीहात रह गई हैं, हम आइंदा एपिसोड में इंशाल्लाह आपके सामने लेकर पेश होंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।